अरे भाई ये देखो आईफोन 16 प्रो मैक्स खरीदे हैं और भी 1 टीबी। अच्छा दिखा तो। अभी दिखाते हैं। ये देखो। अरे वाह, लेकिन तेरे पास इतना सारा पैसा आया कहाँ से? कहीं तूने किडनी उन्नी नहीं बेचा? किडनी? आईफोन खरीदने के लिए हम अपना किडनी बेचेंगे? पागल है क्या? हमें सब गरीबों वाला काम नहीं करते हैं। चलो